बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब मेरे देखने वाले। उम्मीद करती हूँ दुआ के साथ कि पाक में देखने वाले जहाँ कहीं भी हैं उनको अपनी हिफ्ज़ व अमान में खुशो खुरम रख और उनके दिल की छोटी बड़ी जायज़ हाइतों को पूरा फरमा मालिक। तो ये हमारा बेहतरीन मददगार, तेरे सिवा कोई और मददगार नहीं है। आज की वीडियो बहुत बेहतरीन है। सर्दियाँ शुरू होने वाली हैं, छोटे बड़े सब जो है ना नज़ला ज़ुकाम से शदीद तंग है। तो ये एक बहुत हर्बल और बेहतरीन टॉनिक है। महंगी महंगी दवाइयों के बजाय आप ये सब बच्चों को दें। आप छोटे बच्चों से लेके बड़े उम्र के बच्चे बड़े बूढ़े सब इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत ही आसान है, घर का टोटका है। आप अजवाइन ले लें, गुड़ ले लें, न्याज़बो के कुछ पत्ते और सौंफ के साथ मिला के हम ये हर्बल टी बनाएंगे और फ़ायदा पाएंगे। यकीन माने आप ये इस्तेमाल करेंगे 1-2 दिन के अंदर आप बेहतरीन फ़र्क देखें और 2 टाइम आपको ये लेना है। ठीक है जी, चलते हैं फिर बनाते हैं इसको। ठीक है जी, फिर अब हम करते हैं दालचीनी को, 1 चम्मच सौंफ को, 1 चम्मच अजवाइन को, चंद पत्ते न्याज़बो के और गुड़ को हम एक देगची में डालते हैं 2 कप पानी के साथ और इसको चढ़ाते हैं और इसे पकाते हैं 3 से 4 मिनट के लिए। ठीक है जी, अब ये मैं डाल रही हूँ सारी चीज़ें इकट्ठी देगची के अंदर। ठीक है जी, मैंने चढ़ा दिया इसको 2 कप पानी के साथ। तो अब ये होगा क्या कि ये उबलेगा 2 से 3 मिनट। अच्छा, ये 3 से 4 मिनट या 2 से 3 मिनट नो प्रॉब्लम, बस इतना उबल जाए कि अच्छे से जोश आ जाए, सब चीज़ें अच्छे से अपना वो जो अंदर का इनका सारा अज्जा है इसमें पानी के साथ शामिल होकर अच्छा सा बेहतरीन सा एक कावा बना ले, टी सी बन जाए। तो इसको हम करेंगे, छान लेंगे और बच्चों को दें, बड़ों को दें, जिस मर्ज़ी को दें। बहुत बहुत अच्छा और बहुत फ़ायदेमंद है। ठीक है, खांसी का इलाज दवाइयों से तो बिल्कुल मुमकिन, यानी कि एक लंबा प्रोसेस बन जाता है। वो लंबा प्रोसेस होते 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 ना काफ़ी टाइम लग जाता है। तो ये एक घर की रेमेडी भी है और बहुत, यानी कि आपको मैक्सिमम 3 दिन में ना आपने 3 टाइम बच्चों को देना है। तो ये 3 दिन में इंशाल्लाह ताला सारी खांसी जो है ना ख़त्म हो जानी है। बलगम शलगम जो भी मसला है ना, सर्दी लग रही है, नज़ला ज़ुकाम, बहती नाक, ये सब इससे फ़ौरन हल हो जाएगा। ठीक है, आप बच्चों को दें, बड़ों को दें, उससे फ़ायदे हासिल करें। एक न्याज़बो, ठीक है, न्याज़बो एक बहुत ही ना ज़बरदस्त किस्म की चीज़ है। न्याज़बो को आप बीपी के लिए भी यूज़ कर सकते हो। पता है, जिन लोगों को बीपी का मसला होता है वो अगर इसको ना सुबह शाम अगर इसे खाएं तो इसके बीपी से भी बहुत कंट्रोल होता है। दवाइयाँ देखिए, दवाइयाँ ठीक है, मैं ये नहीं कह रही दवाई गलत है, मेडिसिन एक ओबियसली एक इलाज है, लेकिन उससे साइड इफ़ेक्ट बहुत होते हैं ना। जबकि ये होम रेमेडीज़ हैं, देसी टोटके वगैरह, इससे ये होता है कि आपको कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। अल्लाह माफ़ करे, कुछ मज़ीद किडनीज़ में कुछ मसला नहीं बनता, किसी और कोई ऐसी चीज़ नहीं होती जिससे ये आपको एक चीज़ ठीक हो रही है दूसरी ख़राब हो रही है। मेडिसिन का ये मसला है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा है, क्योंकि जो भी हम दवाई खाएंगे वो तो हमारे खून में हल होनी है। जब खून में हल हो गई है तो खून में तो हर जगह पहुंच रहा है ना, और जहाँ वो फ़ायदा दे रही है और कुछ चीज़ों को नुकसान भी पहुंचा रही है। सब चीज़ें एक जैसी तो नहीं होती ना। बल्कि ये आप बनाएं, आप यकीन माने 3 दिन के अंदर अंदर बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। ये मेरे अब्बू ने मुझे बताया और मैंने आगे आप लोगों को खुद इस्तेमाल किया, बच्चों पे इस्तेमाल किया, फिर आपके साथ शेयर भी किया। क्योंकि आजकल सर्दी आ रही है, बच्चे फ़ौरन बीमार हो रहे हैं क्योंकि बच्चों में इम्यूनिटी इतनी नहीं है। बच्चों ने क्या करना है, जैसे फ्रेंच फ्राइज खाना है, जैसे फ्राई चीज़ें खानी है, जैसे पानी पी लेना है। ठीक, ऊपर से ठंड है, सीने ठंडे, स्वेटर पहननी नहीं, मोज़े पहनने नहीं है और ये ड्रामा तो लगा रहना, नाक बहती रहनी है। बेशक अम्माएँ पिट पिट के ना बोल दे मोज़े पहन लो, ऊपर कुछ जैकेट पहन लो, पर नहीं जी, बच्चे तो फिर बच्चे हैं ना, बच्चे ने किसी की सुननी है। तो बेहतर ये है कि आप ही ये वाला टी को बनाएं, अच्छे से बनाएं और आप 2 टाइम लाजमी दें। अगर आप 3 टाइम दें तो बहुत ही अच्छी चीज़ है। अगर नहीं आप ये कर सकते तो आप 2 टाइम लाजमी बच्चों को दें, खुद भी लें। ठीक है, आप यानी कि जो सर्दी आ रही है ना, आपका सर्दी बढ़ती जा रही है, आपको सर्दी से भी ये चीज़ें मतलब जो है ना, ये वाली टी आपको बहुत ज़्यादा आपको महफूज रखेगी। आपको यानी कि जितनी भी मौसमी असरात है ना उनसे महफूज रहोगे आप। डेली पी लें, कोई मसला तो नहीं, ज़रूरी तो नहीं है कि आपको है, तब जिनको नहीं भी वो भी पिए ताकि उससे आगे से बचे रहें। ठीक है, ये अच्छा जी ये से होके होती है तो फिर मैं इसे कप में डाल के आपको दिखाती हूँ।
ये देखें जी कितना अच्छा कलर आया है, रियली ग्रीन कलर जो है ना बहुत मज़े का आया। अच्छा, इस न्याज़बो की वजह से इतना अच्छा अरोमा है ना, इतना अच्छा अरोमा है कि आपका दिल बार बार ये टी पीने को करेगा। आप वो जो नॉर्मल टी है ना, पत्ती डाल के चाय चीनी डाल के दूध डाल के पीते हैं, आप वो पीना छोड़ दोगे। आप इसकी अगर आप एक दो दफ़ा आपने इसे इंटेक किया, यानी कि ले लेना शुरू किया, तो आप लाजमी दिन में एक दो दफ़ा आप उस चाय को इस चाय से रिप्लेस भी कर लोगे। ठीक है, ये है हमने बना ली न्याज़बो सौंफ और दालचीनी गुड़ की अच्छी सी एक चाय बन गई है। हर्बल टी से कहा जा सकता है, और जो आपको खांसी नज़ला ज़ुकाम से बिल्कुल महफूज रखेगी, सीने के दर्द के लिए स्पेशली। अच्छा, एक और रिक्वेस्ट है, जब आप ये पीते हैं चाय, ठीक है, उसके बाद आपने क्या करना है, एटलीस्ट घंटा नहीं तो आधे घंटे के लिए पानी नहीं पीना इसके ऊपर, ताकि ये जो इसका है अपना असर करे। अगर इसके ऊपर आप पानी पी लेंगे या बच्चे पानी पी लेंगे तो इसका फ़ायदा वैसा नहीं मिलेगा जैसा इसका फ़ायदा आपको 100% मिलना चाहिए। तो इसलिए काइंडली आप जब ये बच्चों को दें तो सोने से पहले दें, ताकि वो पी के सो जाएँ, ऊपर से पानी पीने की नौबत ही नहीं आए, क्योंकि बच्चे ऐसी चीज़ें हैं जिनको आप नहीं रोक सकते किसी सूरत नहीं रोक सकते। तो इस तरह कीजिए कि आप वो सोने से पहले उन्हें पिला दीजिए। बड़े तो हर कंट्रोल कर लेते हैं, जिस टाइम मर्ज़ी पी सकते हैं, दिन में, शाम में, आप किसी टाइम भी रात में पी सकते हैं, लेकिन बच्चों को दें और इससे भरपूर फ़ायदा उठाएं। यकीन करें, ये एक बहुत ही नेहमत वाली चीज़ है। न्याज़बो को बहुत सारे फ़ायदे हैं। जो सबसे पहले मैंने शुरुआत इसको यही सर्दी से बचाव के लिए, खांसी नज़ला ज़ुकाम से बचाव के लिए आपको बताया है। चले जल्दी से आप इसको बनाएं, उससे फ़ायदा उठाएं। ये सब चीज़ें, घर की चीज़ें अब आसानी से अवेलेबल हैं, आप इसको बनाएं, फ़ायदा उठाएं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें प्लीज़, लाइक करें, कमेंट करें, जो भी आपको अच्छा लगा नहीं अच्छा लगा, आप लोगों को इससे फ़ायदा हुआ नहीं हुआ बताएं। लेकिन मैंने इसे खुद इस्तेमाल करती हूँ और इसलिए आपको भी बता रही हूँ, कोई आगे पीछे से देख के नहीं। ये एक हर्बल टी बन जाती है, कावा, और आप इसको इस्तेमाल करें और इससे फ़ायदा उठाएँ। अल्लाह हाफ़िज़। अच्छा ठीक है, मैंने आपको बताया था कि न्याज़बो के पत्ते और सौंफ, अजवाइन, दालचीनी और और यार गुड़ गलत हो रहा है। हाँ जी, फिर अब हम स्टार्ट करते हैं अपने सारे इंग्रेडिएंट्स, जैसे कि मैंने आपको बताया दालचीनी के बारे में। नहीं, गलत हो गया, दोबारा से। मैं फिर बात कर रही थी आपके साथ इस मैजिकल ड्रिंक के बारे में, जो सर्दियों में सख्त ज़रूरत है, और बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। बच्चे बात सुनते नहीं हैं, इधर से फ्राई चीज़ें खा रहे होते हैं, उधर से पानी ही नहीं तो लाजमी ही पीना होता है। एक नवाला अंदर गया नहीं तो पानी, और फिर खांस के बुरा हाल हो गया। तो हमने चीज़ें ले ली हैं, जिसमें मैंने आपको बताया था दालचीनी है हमारे पास, अच्छा जी, फिर अजवाइन है, सौंफ है और न्याज़बो के पत्ते, और फिर हमारे पास है जी गुड़। आपने गुड़ अगर पुराना आपको मिल जाए तो बहुत ही अच्छा है। ये भी गलत हो रहा है, क्या हो रहा है?